दोस्तों लेके आ गया आपके लिए बहुत बढ़िया सा 17 पीस का लॉट है दोस्तों सेटेनाइट का, जिसका प्राइस होने वाला है केवल और केवल 600 रुपया पर पीस। और दोस्तों जब आप इसको खरीदते हैं हम कुछ ना कुछ डिस्काउंट इसमें आपको अपने तरफ से वो पैठ दे देगा। दोस्तों ऑल ओवर इंडिया ट्रांसपोर्टेशन की सुविधा अवेलेबल है, बस डायरेक्ट ट्रेन होनी है, हम आपको आपके नज़दीकी रेलवे स्टेशन तक माल दे देंगे। और दोस्तों जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लेवे, ताकि जो भी शॉर्ट्स और वीडियो हम डालते आपको सारा अपडेट मिलता रहे और अपने पसंद के बर्ड आप तुरंत बाई कर सकें। क्योंकि दोस्तों हम डालते हैं बर्ड्स कई सारे सोल्ड आउट हो जाते हैं, इसलिए आपको जो पसंद आता है स्क्रीनशॉट लीजिए, मुझको मेरे व्हाट्सएप नंबर मैसेज करिए। और आप नहीं भी खरीदते तो कोई दिक्कत नहीं दोस्तों, आप बर्ड्स देख के अपने शौक़ को पूरा कर सकते हैं।